हेलो जी, कैसे हो। आज मैं आपको ऐसे पौधे के बारे में बता रही हूँ जिसका किसी को पता होगा, किसी को नहीं। किस पौधे का महत्व क्या है या किस में प्रयोग किया जाता है। यह पौधा जो है देखने में तो नीम की पत्तियों जैसे पत्तियाँ हैं इसकी, और जो कड़ी पत्ता हो तो उसकी तरह होता है। बट ये नीम का ना कि नीम का पेड़ है, ना ही कड़ी पत्ते का। ये तो इसको बोलते हैं कक्कड़ सिंगी। हमारे हिमाचल प्रदेश में कक्कड़ सिंगी नाम से जाना जाता है। इसकी जो छाल होती है, ये तो पत्ते हैं, छाल होती है। ये पत्ते भी जैसे किसी को भी किसी भी प्रकार का जुकाम हुआ होता है, उस जुकाम को ख़त्म करने के लिए ये काढ़े में जो भी और काढ़े में डलता है, बनक्सा, तुलसी, अदरक, सौंठ जो भी डलता है, फिर उस कक्कड़ सिंगी के छाल को भी डाला जाता है। इससे क्या होता है, जो खांसी होती है हमारे, वो बिल्कुल चली जाती है। तो ये इसका महत्व है। ये हमारे हिमाचल में बहुत सारी जगह में मिलती है, आपके पता नहीं मिलती है कि नहीं। तो इसका नाम है कक्कड़ सिंगी। इसके पत्ते जो है थोड़े रेड रेड होते हैं, ऊपर से कॉम्प्ले निकली है, बट थोड़े थोड़े इसकी जो ब्रांच ये टहनी होती है, इसके बीच में से भी रेडनेस होती है, देख लीजिए। और जो नीम का होता है उसका कोई नहीं ऐसा होता, और ना कड़ी पत्ते का होता है। धन्यवाद।